चिकू, ए कब से बुला रही हूँ, आओ इधर, इधर आओ, इधर आओ मेरे पास, इधर आओ, आओ आओ, जल्दी आओ, इधर आओ, इधर, चलो जाओ, जाओ यहाँ से, जाओ यहाँ से, जाओ, आओ आओ यहाँ। घर पे तो तुम मेरी सुनते नहीं हो मम्मा, क्या बिल्कुल है यहाँ पे तुम फौरन फौरन आ जाते हो, तुम इतनी दूर से भाग भाग के आ जाते हो यहाँ पे तुम। मेरा बेटा घर पे तो सुनता नहीं है, इधर मेरे पास नहीं आएगा, जैसे अभी भाग के आए थे वैसे आओ ना, आओ ना, आओ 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 आओ। क्या है मैक्स, ट्रा ट्रा कर रहे हो?